Assalamualaikum guys, welcome to my YouTube चैनल। गाइस आज मैं आपको बताऊंगी कि आपके अगर मोबाइल की बैटरी ख़राब हो चुकी है, मतलब कि ज़ीरो पे आ जाती है या कम है, 10% है, तो आप उसको किस तरह से अप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जो है वो सेटिंग में जाएंगे। उसके बाद आपने सबसे लास्ट पे है सिस्टम, ठीक है, सिस्टम वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। देन उसके बाद आप डेवलपर ऑप्शन ढूंढेंगे और उसको क्लिक करेंगे, ठीक है। सॉरी फॉर गाइस साउंड जो पीछे आ रहा है। देन आपको डेमो मोड को क्लिक करना है, ठीक है, डेमो मोड। देन गाइस यहाँ पे देखें उन्होंने ऑप्शन दिए हुए हैं। अब ऊपर वाला क्लिक करेंगे, नीचे वाला शो होने लग जाएगा, ठीक है। फिर नीचे दोनों को आपने ऑन कर देना है। इसको ऑन किया, नीचे वाला शो हुआ ना, और इसको भी आपने ऑन करना है। वो देखिए बैटरी, ऊपर बैटरी देख रहे हैं ना आप, 100 हो गई है। अब देखिए मैं इसको ऑफ करूंगी तो फिर देखना, अब देखिए अब 94 हो गई है। मैंने फिर ऑन किया और 100 हो गई है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी बैटरी को सही कर सकते हैं। तो ये बहुत इजी मेथड है, आप इस तरह से करिएगा, बहुत ही आसान है। देन मैं बैक पे चली जाऊंगी, देखें, ये देखें, ठीक है, 100 ही ये शो हो रही है। Okay guys, Allah Hafiz and subscribe my channel. Thank you so much and like my videos.